हाय हाय गाइस, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो आज के खाने में है चिकन, पोर्क, सलाद एंड ये बैंगन का भरता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो लाइक आई ऑलवेज डू, पोर्क से मैं शुरू करती हूँ। बहुत गर्म है। ओह, बहुत सलाद। बैंगन का भरता। It's spicy and hot.